हेलो फ्रेंड नमस्कार जय जगन्नाथ मुलीना मो यूट्यूब चैनल ओडिशा ब्लॉगर लीना प्रथम आपण मानक समस्त को स्वागत करुच्ची। आशा करुच्ची आपण मैंने भलर थे मुझे भलर अच्छी। आज कहानी हूँ मु आपण मानक पूर्व ब्लॉग रे देखी जे आम घर को किसी हजबैंड का सांग किसी माछ आ चुंगुड़ी पठे पाम्पलेट माछ और चुंगुड़ी हजबैंड खोलिकी देखुं केते कौन ता देहरे अच्छी ताकू स्टोर करके मु फ्रिज रखापी जगह दूसरी जेहेतु यह थर्मोकोल पेटी आसाला यह तो रही पारबनी यह से दीघारू पठे तो आम या गोटे पॉलिथिन भल कर बांधी देवु जदि एयर टाइट बड़ बड़ डब्बा थी तेल हम तो एत बड़ डब्बा आम नाला तो आम कौन कली ना पॉलिथिन बांधिकी फ्रिज रे स्टोर कर रखीदेली जेहेतु बुधवार राति रे सब जिनस आसीथिला तो 10टा 11टा राति हो जाइतिला तो राति रे कहीं करी खाइबेनी। नेक्स्ट डे गुरुवार थिला तो शुक्रवार दिन ये सब खिया हम तो मन देखो केते मजा करुच्ची से माछ को धरिकी तार बहुत खुशी किंतु से बिल्कुल भी आइंस खाए नहीं माछ चिकेन माने चिकेन खाए चिकेन पकोड़ा हेले खाए आ कौन प्रकार से आइंस खाए नहीं माछ फाछ तो बिल्कुल भी खाए नहीं किंतु धरिकी केते मजा करुच्ची। एबे हमर ए ब्लॉग टी मु आपनको शुक्रवार दिन देखौची। शुक्रवार दिन मॉर्निंग रो हस्बैंड ताको बाहर करिकी पानी रे पकाई रखिथिले जेहेतु या बहुत फ्रीजर रे थिला तो बरफ हो जाइतिला तो से किछि फ्रिज ठंडा ठीक नॉर्मल टेम्परेचर को आसिला परे ताको देखंतु एठी क्लीन करचंती पाम्पलेट माछ को भल भाव प्रथम पख गुड़ाक काटी दौरान आउ गालीटा को टेकिकी बाहर कर देइचंती तापर याको छोट छोट कर पीस करदेवे जेहेतु बहुत बड़ माछ से छोट छोट कर पीस कर दौरान। तो फ्रेंड्स जदि आपण मानक मो ब्लॉग भल लगुथिबो मोर ब्लॉगिंग भल लगुथिबो तो वीडियो गोटे लाइक करी अधिक रु अधिक शेयर करदेवे। एपरि सब नुआ नुआ वीडियो देखिया पे आम चैनल ओडिशा ब्लॉगर लीना को सब्सक्राइब करदेवे आ बेल आइकन को प्रेस करिया को बिल्कुल भूलिबेनी आ कमेंट सेक्शन रे जणाइबे आज वीडियो आपण मानक किपरि लागिला। देखिले ना फ्रेंड्स पाम्पलेट रो कटिंग केते सहज ताकू क्लीन करिया बहुत सहज आ आपण सब बेले मार्क करिवे जे पाम्पलेट रे काटी अछि ना नहीं दुई प्रकार पाम्पलेट आसे आम घर जो पाम्पलेटा आसाला तादरे काटी नाला तो आम एमती क्लीन करके बस धोईकी काटिदेलु तापर देखो हलदी लुण आ लेंबू हजबैंड देकी मैरिनेट कर दौरान लेंबू देवा द्वारा आईसिनिया स्मेल हुए किंतु जेहेतु भिनेगार आमर सरी जाइतिला भिनेगार पकाया द्वारा माछरे बिल्कुल भी आईंस बास्ना हुए भिनेगार नथिले तो से हजबैंड टे लेंबू चुपुड़िया कहले देखते चुपुड़ी देला एबे आम एठी मु कड़ाई बसाई देछि सोरिष तेल दे देछि बहुत भल भाव सोरिष तेल गरम हो गला परे सबू माछ को गोटे गोटे पकाई भाजी ने भी भल भाव में ओलट पलट करके पूरा नाली होला पर्यंत देखो ये मोर सबू जाक माछ भजा होगला भजा हो सारापर एवं कौन कर जो तेल गरम होती रही माछ भाजी से तेल पूरे बढ़ीला से तेल में पियाज को पकई दूसरी गोटे पियाज मुझे काटिकी छोट छोट कर पकई दूसरी एवं चलो मसला ग्राइंडिंग कर नवा अल्प टिके अदा आ रसुण आ पियाज आ टमाटर ये सब मिसई ग्राइंडिंग कर दूची भल कर गोटे पेस्ट बनईदेवी जदि आप चाहिए आप कंचा लंका ये ग्राइंडिंग करेंगे आठी मुझे देखते मसला पेस्ट भल भाव फाइन पेस्ट बनई देती आठी मसला जो पियाज पकई से गोल्डन ब्राउन हो गलानी एबे से मसला को आधे देदेबा यही मसला को देकी भल भाव में 5 ରୁ 10 मिनिट कषिदेबा कषिबा द्वारा पियाज रसुण अदार जो स्मेल थाए ता जीवा पर्यंत कषि नवा तापर ये स्वाद अनुसार लुण देदेवे जेहेतु माछरे लुण हल्दी गोला होता से अनुसार देखिए स्वाद अनुसार लुण देवे तरकारी की देखिकी किसी लंका गुंड हलदी गुंड जीरा गुंड आ धनिया गुंड आ सब जिनस को पकईकी मसलाटी को 10 ରୁ 15 मिनिट
ଭଲ କରି କଷିବା ଯେମିତି ମସଲାରୁ ସାଇଡ଼ରୁ ତେଲ ବାହାରିବାକୁ ଲାଗିବ ଆଉ କଡ଼ାଇରେ ବିଲକୁଲ ଲାଗୁନଥିବ ସେଇ ଟାଇପ୍ର କଷିବା। ଦେଖନ୍ତୁ ଏଠି ମୋର କିଛି ସମୟ କଷି ହେଲା ପରେ ପିଆଜ ରସୁଣ ବାସ୍ନା ସ୍ମେଲ୍ ପଳେଇଛି। ତାପରେ ଏଠି ମୁଁ ଆଳୁ କାଟିକି ରଖିଥିଲି ତାକୁ ପକାଇ ଦେଇଛି। ଆପଣ ଚାହିଁଲେ ଆଳୁ ମଧ୍ୟ ଭାଜିକି ପକାଇ ପାରିବେ। ଏବେ ମସଲା କଷିବା ପାଇଁ ସେଠି ମୁଁ ରଖିଛି। ଏଠି ଦେଖନ୍ତୁ ମସଲା ସେଇ ସମୟ ଭିତରେ ଭଲ ଭାବରେ କଷି ହେଇଯାଇଛି। ସାଇଡ଼ରୁ ମଧ୍ୟ ମସଲାରୁ ତେଲ ବାହାରିବାକୁ ଲାଗିଲାଣି। ଏବେ ଚାଲନ୍ତୁ ଏବେ ଆ ଦେହରେ କ'ଣ କରିବା ନା ଟିକେ ପାଣି ଦେଇଦେବା। ଆପଣ ଥଣ୍ଡା ପାଣି ବି ଦେଇପାରିବେ କିନ୍ତୁ ଗରମ ପାଣି ଦେବା ଦ୍ୱାରା ତରକାରୀର ସ୍ୱାଦ ବହୁତ ବଢ଼ିଯାଇଥାଏ ଆଉ ବହୁତ ଭଲ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗିଥାଏ। ତ ମୁଁ ଏପଟେ ଗରମ ପାଣି ବସାଇଥିଲି। ସେଇ ଗରମ ପାଣିକି ଏବେ ତରକାରୀରେ ମୁଁ ଆଡ଼୍ କରିନେବି। ଦେଖନ୍ତୁ ଏବେ ମୁଁ ପାଣି ଦେଇ ଦେଇଛି। ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ତରକାରୀ ଯେହେତୁ ଗରମ ପାଣି ଥିଲା ତ ତରକାରୀଟି ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଫୁଟିବାକୁ ଲାଗିଲାଣି। ଏମିତି କିଛି 5-10 ମିନିଟ୍ ଫୁଟିଯିବ ଆଉ ଆଳୁ ସିଝିଯିବ। ଆଳୁ ସିଝିଗଲା ପରେ ଆମେ ଏଠାରେ ମାଛ ଆଡ଼୍ କରିବା। ଏବେ କଭର୍ କରିକି ଛାଡ଼ିଦେବି। ଦେଖନ୍ତୁ କିଛି ସମୟ ପରେ ମୋର ଏଠି ଆଳୁ ଗୁଡ଼ିକ ସିଝିଗଲାଣି ପରଫେକ୍ଟଲି। ଏବେ ମୁଁ ଯେଉଁ ମାଛ ଭାଜିକି ରଖିଥିଲି ତାକୁ ଆଡ଼୍ କରିଦେବି ଏଠାରେ। ଆପଣ ଚାହିଁଲେ ହାଲକା ଗରମ ମସଲା ମଧ୍ୟ ଆ ଦେହରେ ଆଡ଼୍ କରିପାରିବେ ମାଛ ତରକାରୀରେ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗିବ। ଯଦି ନହେଲେ ଆପଣ ଯଦି ମାଛ ମସଲା ଆପଣଙ୍କ ଘରେ ୟୁଜ୍ କରୁଥିବେ ତାକୁ ମଧ୍ୟ ଟିକେ ଦେଇପାରିବେ। ଏଠି ମୋର ମାଛ 5-10 ମିନିଟ୍ ଫୁଟିବା ପାଇଁ ଛାଡ଼ିଦେବି। ତାପରେ ଧନିଆ ପତ୍ର ଆଡ଼୍ କରିଦେବି ଆଉ ଆମର ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା ପାମ୍ପଲେଟ୍ ଫିସ୍ କରି। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ଆମର ତ ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା ପାମ୍ପଲେଟ୍ ଫିସ୍ କରି। ଆପଣମାନଙ୍କୁ କିପରି ଲାଗିଲା ଆଜିର ରେସିପି ଆଉ ଆଜିର ବ୍ଲଗ୍ଟି ନିହାତି ରୂପେ କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନରେ କମେଣ୍ଟ କରିକି ମୋତେ ଜଣାଇବେ। ଆଉ ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ ଲାଗୁଥିଲେ ଗୋଟେ ଲାଇକ୍ କରି ଅଧିକରୁ ଅଧିକ ସେୟାର କରିବେ। ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରି ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କରନ୍ତୁ। ଆଗକୁ ବହୁତ ଭଲ ଭଲ ନୂଆ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିବାକୁ ପାଇବେ। ଆଉ ପୁଣି ଦେଖା ହେବ ନେକ୍ସଟ ବ୍ଲଗ୍ରେ। ସେତେବେଳେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ବାଏ ବାଏ, ଟେକ୍ କେୟାର, ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ, କିପ୍ ୱାଚିଂ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓଜ୍। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।